इंडिया फर्स्ट रिमोट कंट्रोल कार जिसमें हम दे रहे हैं सारे फुली फंक्शंस लाइक फ्रंट बैक, लेफ्ट राइट, म्यूजिक सिस्टम, रॉकिंग, ब्रेक, पावर ऑन ऑफ। लाओ करते हैं, इसको दिखाते हैं फुली फंक्शन रिमोट कार। और शॉपिंग करने के लिए आना कहाँ पड़ेगा? GurToy.in पर। लेट्स स्टार्ट द कार। सबसे पहला फंक्शन जो बच्चे एंजॉय करना चाहते हैं, इट्स अ रॉक। सेकंड फंक्शन आ चुका है फुली फ्रंट, फुली बैक। सबसे बड़ी बात इसमें दी गई हैवी ड्यूटी मोटर जो इस गाड़ी को करेगा जिप ड्राइव, राइट एंड लेफ्ट। सबसे बड़ी बात दिया जाएगा म्यूजिक इन योर हैंड। लेट्स प्ले द म्यूजिक, प्ले द कार विद रॉक इन द ब्रांड GurToy। ऐसी गाड़ी कहाँ मिलेंगी? ओनली वन एंड ओनली ब्रांड GurToy।